अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू आमिर स्पीक्स। तो दोस्तों इस वक्त रात के तकरीबन 4 साढ़े 4 बज रहे हैं और फुल सन्नाटा माहौल है और वीडियो बनाने के लिए इससे बेहतर टाइम हो नहीं सकता। फुल सुकून दे तो मैंने बोला इस सुकून के माहौल में कुछ धमाकेदार किया जाए। तो मैं लेके आया हूँ आपके लिए आज अनबॉक्सिंग Y19 वीवो की। तो यार इस स्मार्टफोन में ऐसा क्या है जो मैं बोल रहा हूँ कि ये धमाकेदार फ़ोन है और 31-32,000 की रेंज के अंदर इस वक्त ये सबसे बेहतरीन स्मार्टफोन मुझे लगा, इसलिए इसकी मैं अनबॉक्सिंग लेके आया आप लोगों के लिए। और यहाँ पर हम बात करें 4GB 128GB वाली वेरिएंट से जितनी भी कंपनीज के हैं उनके अंदर सबसे बेहतरीन ऑप्शन हमारे पास यही मिलता है Y19 वीवो का। तो इसके जो हेडलाइन फीचर्स हैं अब हम उनकी बात कर लेते हैं, ऐसा क्या है इस स्मार्टफोन के अंदर। तो यार सबसे पहले आपको मिल जाता है ट्रिपल सेटअप कैमरा जो कि 16 मेगापिक्सल का आपको मिल जाता है। उसके बाद आपको 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है जो कि आपको 13 mm का अल्ट्रा वाइड लेंस प्रोवाइड करता है। और उसके बाद फाइनली आपको 2 मेगापिक्सल का यहाँ पर एक मैक्रो कैमरा मिल जाता है। उसके बाद हम बात करें इस स्मार्टफोन की तो यहाँ पर आपको 5000 mAh की बैटरी मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पर आपको MediaTek Helio P65 12 नैनोमीटर वाला आपको यहाँ पे चिपसेट मिल जाता है। उसके बाद आपको GPU मिल जाता है जो कि Mali G52 का है। उसके अलावा यहाँ पर आपको ऑक्टा कोर का प्रोसेसर मिल जाता है। फन टच ऑपरेटिंग सिस्टम 9.2 आपको मिलता है बेस्ड ऑन एंड्रॉइड 9 और यहाँ पर तबाही चाहिए। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज डुअल इंजन फास्ट चार्जिंग आपको मिल रही है। यहाँ पे टाइप सी नहीं है लेकिन आपको फास्ट चार्जिंग अप टू 18 वॉट मिलेगी। तो मतलब 18 वॉट आई थिंक यहाँ पे वीवो को थोड़ा सा बढ़ाना चाहिए था। 18 वॉट अब पुराना होता जा रहा है, वीवो को 2022 की तरफ जाना चाहिए था। लेकिन इस प्राइस टैग के लिहाज से इसको देखा जाए तो ये काफी कंप्लीट पैकेज फोन है और इसके अंदर तमाम वो इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं जो इसको बाकी स्मार्टफोन से अलग करते हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं कलर्स की। तो यार यहाँ पर आपको 2 कलर इसके मिलते हैं पाकिस्तानी मार्केट के अंदर। एक आपको मिलता है मैग्नेटिक ब्लैक और दूसरा मिलता है आपको स्प्रिंग व्हाइट। तो यार यहाँ पर आपको जो मैग्नेटिक ब्लैक कलर है वो मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ, वो तो आप देख लेंगे। स्प्रिंग जो व्हाइट कलर है वो आप जब इसको खरीदने जाए तब आप देख लीजिएगा। तो यार उसके बाद हम बात कर लेते हैं इसके फ्रंट कैमरे की। यहाँ पर आपको ड्रू ड्रॉप नॉच मिल जाती है जो कि आपको प्रोवाइड करती है 16 मेगापिक्सल का एक खूबसूरत सा कैमरा जो कि आपको सेल्फीज देगा ग्रैंड फीस टाइप। उसके बाद हम बात कर लेते हैं इसका हेलो फुल व्यू डिस्प्ले जो है 6.5 इंचेस की यहाँ पर आपको स्क्रीन मिल रही है। उसके साथ आपको फुल HD+ का रेजोल्यूशन मिल रहा है। 5000 mAh की आपको यहाँ पर बैटरी भी मिल रही है। तो मतलब कंप्लीट पैकेज हर चीज स्मार्टफोन के अंदर मौजूद है। तो यार अब हम करते हैं इसको अनबॉक्स, देखते हैं स्मार्टफोन में हमें क्या क्या मिलता है। तो यार सबसे पहले वीवो की ब्रांडिंग आपको मिल जाती है। उसके बाद Y19 की एक बहुत बड़ी सी ब्रांडिंग हुई है यहाँ पर। उसके बाद बिल्कुल यहाँ पे आप टॉप कॉर्नर के ऊपर देखें तो यहाँ पे 4GB रैम 128GB इंटरनल स्टोरेज का आपको बताया जाता है। बैक साइड के ऊपर मैं आता हूँ तो यहाँ Y19 की ब्रांडिंग हुई है। इसके 5000 mAh की बैटरी आपको मिल रही है। डुअल इंजन फास्ट चार्जिंग सपोर्ट आपको मिल रही है। तो उसके बाद यहाँ पर मेरे पास इस वक्त मौजूद है मैग्नेटिक ब्लैक कलर। इसके अलावा आपको एक स्प्रिंग वाइट कलर भी मिलता है। उसके बाद अब हम इसको कर लेते हैं अनबॉक्स। तो यार यहाँ पर आपको सबसे पहले वीवो की तरफ से कुछ मैनुअल्स मिल जाते हैं। मैं इनको निकाल के आपको दिखा देता हूँ इनमें क्या है हमारे पास मिलता है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एक सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है। इसको मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। उसके बाद सिम इजेक्टर टूल के बाद वीवो की आपको गाइड मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक लंबी सी लव लेटर की लिस्ट मिल जाती है। यहाँ पर आपको मिल जाता है एक सिलिकन केस। तो यार ये वो टिपिकल सिलिकन केस है जो कि आपको तमाम के तमाम स्मार्टफोन्स के अंदर आजकल मिल जाता है इस रेंज के अंदर। तो यार उसके बाद हमारे पास आ जाता है ये स्मार्टफोन। तो स्मार्टफोन को मैं अभी रख देता हूँ साइड पे और यहाँ पर आपको मिल जाता है कुछ ये देखें एक बड़ा सा अडाप्टर आपको मिल जाता है वीवो की तरफ से। उसके बाद यहाँ पर आपको माइक्रो USB केबल मिल जाती है जो कि आपको चार्जिंग के अंदर सपोर्ट करेगी और कनेक्टिविटी के अंदर भी आपको सपोर्ट करेगी। तो उसके अलावा यहाँ पर हमारे पास हैंड फ्री इस बॉक्स के अंदर नहीं है जो कि मेरे लिए भी काफ़ी हैरानकुन है क्योंकि वीवो के जो नॉर्मल स्मार्टफोन होते हैं उनके अंदर यूजुअली हैंड फ्री वगैरह आपको मिल जाते हैं। लेकिन मेन चीज़ है ये चीज़ यानी इसका फ़ोन। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये स्मार्टफोन। तो हम इसको यूज़ करके देख लेते हैं, इसको खोल के देख लेते हैं आखिर इस स्मार्टफोन में हमें क्या क्या मिल रहा है। इसका बैक कवर जो है काफ़ी शाइनी है और यहाँ पर आपको वीवो की कॉर्नर के ऊपर
तो यार यहाँ पर कॉर्नर के ऊपर आपको वीवो की ब्रांडिंग मिल जाती है और AI ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको मिल जाता है। तो यार इस स्मार्टफोन को ऑन करने से पहले सबसे पहले मैं इसकी सिम सिचुएशन आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि मैं हर स्मार्टफोन के अंदर वो भूल जाता था, तो अब मैं सबसे पहले वही आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो यार यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको 2 सिम और एक मेमोरी कार्ड की ऑप्शन मिल जाती है, यानी फुल सिम स्लॉट आपको मिल जाती है। यहाँ पर आपको कोई इशू नहीं आने वाला। तो अब मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। तो यार यहाँ पर आप देख सकते हैं फन टच ऑपरेटिंग सिस्टम वर्जन 9.2 यूज़ हो रहा है, एंड्रॉयड 9 बेस्ड है और 4GB रैम 128GB स्टोरेज है। ऑक्टा कोर का प्रोसेसर 2.0 गीगाहर्ट्ज की स्पीड पर इसकी तमाम की तमाम कोर्स काम कर रही हैं। तो यार इसके मैं कुछ कैमरा शॉट्स लेके आपको दिखा देता हूँ कि इसका कैमरा किस तरह काम करता है और इसकी वीडियो और ऑडियो रिकॉर्डिंग जो है वो भी आपको दिखा दें। लेकिन उससे पहले सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका फिंगरप्रिंट सेंसर जो है वो किस तरह काम करता है और कितनी जल्दी काम करता है। इसको मैंने कर दिया लॉक और ये मैंने किया। ज़बरदस्त, काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से इसने काम किया है और काफ़ी फास्ट इसने रिस्पॉन्ड किया है मुझे। तो दोस्तों अब मैं कर लेता हूँ फेस आईडी को टेस्ट। तो मैं इसको कर देता हूँ ऑफ और ये देखिए कितनी जल्दी इसने फेस आईडी को भी रिकॉग्नाइज किया है। तो यहाँ पर वीवो के जितने भी तमाम सेट हैं, इससे पहले S1 आया था, वो काफ़ी ज़बरदस्त होते हैं फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस आईडी रिकॉग्निशन में। तो यहाँ पर आपको दोनों चीज़ों में कोई इशू नहीं आने वाला। तो यार वीवो Y19 की अनबॉक्सिंग की वीडियो आपने देख ली। अब वीवो Y19 के अंदर कुछ चीज़ें मैं मिस कर गया था, वो जो है आपको बताता चलो। यहाँ पर आपको बिल्कुल बॉटम के ऊपर आप देखें तो आपको तो यार यहाँ पर आपको एक स्पीकर मिल जाता है, उसके अलावा आपको मिल जाता है एक 3.5 mm का ऑडियो जैक। उसके अलावा नीचे बिल्कुल बॉटम के ऊपर आपको एक माइक मिल जाता है। उसके अलावा यहाँ पर आपको चार्जिंग स्लॉट भी नीचे ही मिलती है। तो जो माइक की बात कर रहे हैं हम, तो यहाँ पर आपको एक डेडिकेटेड माइक मिलता है जो कि बैकग्राउंड की वॉइस को रिमूव कर देता है और आपको एक अच्छी साउंड क्वालिटी प्रोवाइड कर देता है। तो यार इस स्मार्टफोन के बारे में जो फर्स्ट रिव्यूज हैं काफी जबरदस्त है कि इस मार्केट को टैप किया है, यानी 31 से 32,000 की मार्केट को टैप करके बड़ा जबरदस्त सा फोन निकाला है यहाँ पर वीवो ने। और अब अगर मैं बात करूँ 32,000 के प्राइस टैग की, तो यार मेरे ख्याल से अभी मैंने जितने भी सर्च आउट किए हैं 4GB और 128GB वाले वेरिएंट किसी भी कंपनी के हो, चाहे सबसे बेहतरीन मुझे यही लगा है और इसीलिए आपके लिए इसके अनबॉक्सिंग की वीडियो में लेके आऊँ। अब मैं कंपैरिजन भी कर दूंगा किसी आने वाली वीडियो के अंदर कि जो 30,000 की रेंज या 31-32,000 की रेंज के अंदर स्मार्टफोन आ रहे हैं उनकी परफॉर्मेंसेस वगैरह किस तरह की, और मैं कोशिश करूंगा उनकी अनबॉक्सिंग की वीडियो भी आपके लिए लेके आऊँ और उनको प्रॉपर रिव्यू की करके आपको दिखाऊं। तो यार अब इसके ऊपर गेमिंग किस तरह की होती है, बाकी चीजें किस तरह की होती है, कैमरा टेस्ट आपको मैंने दिखा दिया है और बाकी सारी चीजें भी आपको ऑलमोस्ट दिखा दी। और गेमिंग परफॉर्मेंस AnTuTu बेंचमार्क स्कोर वो सारी चीजें आपको आने वाली वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, सिंपली आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, बेल के आइकन के ऊपर भी क्लिक कर देना ताकि आने वाली जो वीडियो है वो आप तक पहुंच सके। तो यार मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अल्लाह हाफिज एंड बाय बाय।